तपस्वी तपस्विनी समझने का उस पर कोई असर नहीं होता उसके हाथ में चक्रवर्ती सम्राट के लक्षण हैं। उसे खिलौने से स्वाभाविक लगाव है बीजे सवाल सर्वदमन के व्यवहारों को देखकर दुष्यंत के मन में कौन कौन से विचार आते हैं जवाब से सर्वदमन का साहस निर्भयता और बालहठ देखकर दुष्यंत बहुत आनंदित होता है उनके मन में सर्वदमन के प्रति प्रेम उमड़ आता है सर्वदमन के मुख पर अग्नि जैसी दमक देखकर उन्हें आश्चर्य होता है उन्हें लगता है कि यह निश्चय किसी तेजस्वी वीर का पुत्र है बालक के हाथ में चक्रवर्ती और जैसे लक्षण और उसकी कमल जैसी हथेली देखकर आनंद और आश्चर्य में डूब जाते हैं सर्वदमन के हाथ से सिंह शावक छुड़ाते समय वे बालक के हाथ का स्पर्श कर अत्यंत सुख का अनुभव करते हैं वे सोचते हैं कि जब उन्हें इतना सुख होता है तो जिस भाग्यवान का यह बेटा है उसे कितना सुख होगा इस प्रकार सर्वदमन के व्यवहारों को देखकर दुष्यंत के मन में तरह तरह के विचार आते हैं। प्रश्न नंबर बे इस एकांकी में निम्नलिखित पात्रों के अंत निहित मूल्य बताइए पहला सवाल दुष्यंत तो जवाब है राजा दुष्यंत कोमल हृदय के व्यक्ति थे बालक सर्वदमन की बाल चेष्टाएं उन्हें मुक्त कर देती है उसके प्रति राजा के मन में स्नेह उमड़ लगता है वे सोचते हैं कि यह उनका पुत्र होता तो कितना अच्छा होता फिर ऐसी घटनाएं करती है जिनसे सिद्ध हो जाता है कि बालक सर्वदमन उन्हीं का पुत्र है तब दुष्यंत के आनंद की सीमा नहीं रहती उनका पितृहदय वात्सल्य से भर जाता है पची बीजू चीज सर्वदमन सर्वदमन असाधारण बालक है आश्रम की तपस्विनिया उसे शीश को छोड़ देने के लिए समझाती है पर वह उनकी बात नहीं मानता दुष्यंत से वह जरा भी परिचित नहीं है फिर भी वह उनके कहने पर सिंह शावक को छोड़ देता है उसकी सूरत भी दुष्यंत की सूरत से मिलती है अपराजित नामक रक्षा सूत्र भी प्रमाणित कर देता है कि सर्वदमन दुष्यंत का ही पुत्र है इस प्रकार पिता और पुत्र दोनों एक दूसरे से अनजाने फिर भी उनके बीच पिता पुत्र जैसा भावधारा बहने लगती है प्रश्न नंबर तीन इस परिच्छेद को ध्यान पूर्वक दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए एक अच्छा जंगल क्या कहलाता है तो एक अच्छा जंगल कर, कहला है। जंगल को ज्यादा या खत्म करने पर से क्या नुकसान होता है तेनाली जंगल को ज्यादा छाटने या खत्म करने से अत्यंत उपयोगी और जरूरत के समय काम आने वाली बहुमूल्य वस्तुएं नष्ट हो जाती है

पहलुच आपको कौन सा टीवी प्रोग्राम अच्छा लगता है क्यों दस पंद्रह वाक्यों में वर्णन कीजिए तो है आजकल टीवी के विविध चैनलों पर कई प्रोग्राम दिखाए जाते हैं सीआईडी क्राइम पेट्रोल रसोई शो सास बिना ससुराल समाचार बड़े अच्छे लगते हैं कुछ तो लोग कहेंगे तारक मेहता का उल्टा चश्मा आदि प्रोग्राम बहुत लोकप्रिय है इन प्रोग्रामों में तारक मेहता का उल्टा चश्मा नामक कार्यक्रम मुझे बहुत अच्छा लगता है यह स्वच्छ पारिवारिक कार्यक्रम है इसमें गोकुलधाम सोसाइटी के सभ्यो के जीवन के संबंधित विविध प्रसंगों और घटनाओं का सुंदर चित्रण किया गया है जेठालाल दयाबेन डॉक्टर हाथी जी सोढ़ी और टप्पू सेना आदि पात्रों का अभिनय जानदार है एक दिन जेठालाल अपने ही गोदाम में अपने सहायक नटू काका के हाथों गलती से कैद हो जाते हैं इसके कारण उन पर जो बीतती है उसका बड़ा मार्मिक चित्रण दिखाया गया था इसके अतिरिक्त टोपू सेना की शरारती सोसाइटी का खेल महोत्सव पत्रकार पोपटलाल की पार्टी आदि प्रसंगों का प्रदर्शन बहुत ही मनोरंजक था इस सीरियल में दिखाए जाने वाले सभी प्रसंग सुरुचिपूर्ण एवं शिष्ट होते हैं। विविध प्रसंगों में हास्य रस सहज ढंग से निष्पन्न होता है सब प्रसंग बहुत ही मनोरंजक एवं शिक्षा है इसलिए तारक मेहता का उल्टा चश्मा प्रोग्राम मुझे बहुत अच्छा लगता है बीजो सवाल कक्षा में पढ़ाई कर रहे हो और धरतीकंप आ जाए तो आप क्या करेंगे तो जब जवाब कक्षा में पढ़ाई करते समय यदि भूकंप आ जाए तो मैं खड़ा होकर जोर से चिल्लाऊंगा भागो भागो जल्दी बाहर निकल जाओ भूकंप आए और ऐसा चिल्लाते हुए साथियों के साथ मैं शाला भवन से बाहर आ जाऊंगा त्यारे तेना प्रश्न नंबर एक प्रश्नों के उत्तर लिखिए पहला सवाल है छुषियों ने बालक का नाम सर्वदमन क्यों रखा तो तेनों जवाब से बालक वन के पशुओं के बच्चे के साथ निडर होकर खेलता था उसके इसी साहसी और निर्भीक स्वभाव के कारण ने उसका नाम सर्वदमन रखा था बीजो सवाल दुष्यंत बालक के प्रति क्यों आकृष्ट हो रहे थे जवाब से बालक स्वस्थ सुंदर निर्भीक तथा हटीला हाँ था उसकी किन ही विशेष पर मुक्त होकर दुष्यंत उसके प्रति आकृष्ट हो रहे थे त्रीजो सवाल से दुष्यंत ने पूर्व जीवन की कौन सी दो रीतियां अपनाई તેનો જવાબ છે દושંત ને પૂર્વવંશ્ય જીવન કી દો રીતિયા બતાઈ પેલું વે યુવા અવસ્થા મે મહાલલા મે રહકર પૃથ્વી કી રક્ષા ઓર પાલન કરતે થે બીજુ વૃદ્ધાવસ્થા મે વે તપસ્વીઓ કે આશ્રમ મે વૃક્ષો કે નીચે કુટી બનાકર રહેતે થે પ્રશ્ન નંબર 2 ચિત્રો કા અવલોકન કરકે અપને શબ્દ મે કહાની લખીય તો સરસ મજાના ચિત્રા આપેલા છે ચાર તો એનું શીર્ષક આવશે લકડहारा ઓર દેવદૂત પેલું છે એક લકડहारा થા वह रोज जंगल में जाता लकड़ियां काटता और उन्हें बाजार में बेच देता था इन पैसों से ही उनके परिवार का गुजारा होता था एक दिन लकड़हारा एक पेड़ पर चढ़कर उसकी एक डाल काट रहा था पेड़ नदी के किनारे था अचानक उसकी कुल्हाड़ी उसके हाथ से छूट गई और नीचे नदी में जा गिरी लकड़हारा पेड़ से उतरा पर उसे तैरना नहीं आता था अतः उदास होकर वह बैठ गया संयोग से एक देवदूत वहां से गुजरा उसकी दृष्टि लकड़हारे पर पड़ी उसने लकड़हारे से उसकी उदास का कारण पूछा लकड़हारे ने उसे नदी में अपनी कुल्हाड़ी गिराने की बात बताई देवदूत ने कहा तुम घबराओ मत मैं नदी से तुम्हारी कुल्हाड़ी निकाल लूंगा देवदूत ने पहले एक सोने की कुल्हाड़ी निकाली और पूछा क्या यह तुम्हारा कुल्हाड़ी है लकड़हारे ने कहा नहीं यह मेरी कुल्हाड़ी नहीं है तब देवदूत ने चांदी की कुल्हाड़ी निकाली लकड़हारे को कहा यह भी मेरी कुल्हाड़ी नहीं है अंत में देवदूत ने लोह की कुल्हाड़ी निकाली उसे देखकर लकड़हारा खुशी से चिल्ला उठा हां यही मेरी कुल्हाड़ी है देवदूत लकड़हारे की ईमानदारी पर बहुत खुश हुआ उसने सोने और चांदी की कुल्हाड़ी भी लकड़हारे को इनाम के रूप में दे दी विद्यार्थी मित्रों આ વિડિયો જોયો સાંભળ્યો અને સમજ્યા તે બદલ આપ સૌનો ખૂબ ખૂબ આભાર આવા જ એક નવા વિડિયો સાથે આપણે ફરી મળીશું ત્યાં સુધી આ વિડિયોની લિંક તમારા મિત્રો અને દોસ્તોને શેર કરજો જેથી કરીને તેઓ આ સોલ્યુશનનો લાભ લઈ શકે અને હા વિદ્યાર્થી મિત્રો આપણે આ ચેનલ માં ધોરણ 8 ના હિન્દી વિષયના તમામ ચેપ્ટરના સ્વાધ્યના સોલ્યુશન વિડીયો અપલોડ થઈ ગયા છે જેની લિંક તમને નીચે ડિસ્ક્રિપ્શનમાં આપવામાં આવેલી છે